उड़ीसा जगन्नाथपुरी रे महीने भगवान जगन्नाथपुरी के मंदिर के ऊपर आज तक कोई पक्षी नहीं उड़ रही हो। घणे आपा मिंद्र देखा, अरे मिंद्रा रे महीने जामा चीड़ी कमेड़ी पशु पक्षी हगड़ा पशु बेचा कर पक्षी बेचा करे, सॉरी चिड़िया कमेड़िया कबूड़ा बेचा करे मिंद्रा पर। लेकिन आज तक इतिहास का रिकॉर्ड है, ये एक चमत्कार है, कभी वहां आज तक उस मिंद्र के ऊपर अगर कभी विमान नहीं उड़ा है, कदे जहाज कौन उड़ी, कदे हेलीकॉप्टर नहीं उड़ो, कभी भी मिंद्र के ऊपर अगर आज तक पक्षी नहीं उड़ा, ये एक चमत्कार है।